चेक लाइट आ रही है ना। तो जैसा कि देख सकते हो गाइस, ये जो कार है Hyundai की क्लस्टर मीटर, इसमें चेक लाइट आ रहा है और गाड़ी थोड़ा मिसिंग करी। जैसे कि आप देख सकते हो आरपीएम थोड़ा सा अप डाउन हो रहा है इसका हल्का सा। इसको डायग्नोस करते देखते क्या फॉल्ट कोड आ रहा है। ऑटो डिटेक्टर पर क्लिक करेंगे। इसने विन नंबर नहीं लिया इसने। मैनुअल डाल सकते हो इसको आप, या मैनुअल जाके कर सकते हो। इसके दरवाजे पे विन नंबर लिखा रहता है। आप दरवाजा खुले ना, पिलर पे रहेगा विन नंबर। ऑटो स्कैन कंट्रोल यूनिट, तो हम जाएंगे कंट्रोल यूनिट पे। हमको इंजन स्कैन करना है, इंजन पे स्कैन करेंगे, लोडेड ऑल पे क्लिक करेंगे। इसी इन्फॉर्मेशन ट्रिपल कोड पे क्लिक करेंगे। सिलेंडर 4 मिसफायर डिटेक्टर, जो इसका 4 नंबर है सिलेंडर, वो काम नहीं कर रहा है, डिटेक्टर मिसफायर कर रहा है। तो फोटो ले लो, आपको देना है भाई को तो क्या कुछ। सारे शायद रस्ट पकड़े हो। रस्टेड। पानी भी आएगा अंदर से, वाटर आएगा। वाटर आया पानी की वजह से। यहाँ पे ठंडी भी बहुत रहती है ना, हो सकता है उसकी वजह से होता हो। लेकिन ठंडी ये कोई या तो इसमें लूज आया हुआ है, हो सकता है। तो इसका पूरा स्पार्क प्लग, जैसा कि आप देख सकते हो, स्पार्क प्लग कॉइल जो वायर है पूरा ख़राब हो गया है, रस्टेड हो गया। और स्पार्क प्लग हम लोग अभी चेंज करते हैं। हम लोग ने अभी इसका चारों स्पार्क प्लग चेंज कर दिया, बिकॉज एक का ही फॉल्ट दिखा रहा था, लेकिन चारों चेंज कर देंगे तो अच्छा रहता है। और WD-40 मार दिया जिसका केबल है उसमें। तो इसमें अभी भी चेक लाइट जो है शो कर रहा है, जैसा कि आप देख सकते हो, चेक इंजन लाइट। तो तभी हमारे पास स्कैनर है, तो हम इसको उससे डिलीट कर देते हैं, स्कैनर से फॉल्ट। बट विदाउट स्कैनर भी आप कर सकते हैं। जैसे बैटरी वायर केबल जो है नेगेटिव को ओपन करना है तो चले जाता है। तो हम इसको स्कैनर से एक बार फॉल्ट क्लियर कर देंगे तो बेटर है, बिकॉज हिस्ट्री में कुछ भी रहेगा तो क्लियर हो जाएगा। ट्रबल कोड क्लियर हो गया। ठीक है, जैसा कि देख सकते हो फॉल्ट कोड चले गया। एक बार वापस से रीड करके देखता हूँ फॉल्ट आ रहा है क्या। नो ट्रबल कोड। ठीक है, अभी देख सकते हो मिसिंग चली गई, गाड़ी में मिसिंग नहीं है बिल्कुल। थोड़ा सा गाड़ी रेस अभी थोड़ा सा गर्म होगा तो अपने आप कम हो जाएगा। थैंक यू, थैंक्स फॉर वॉचिंग।